आज बिरज में होली है रसिया। जी हाँ, आज बिरज में होली है और सिर्फ ब्रज में ही नहीं बल्कि भारतवर्ष में होली है, बल्कि पूरी दुनिया में होली है। और इस होली की मस्ती में मेरा मन भी थोड़ा मस्त मस्त हो रहा है और इसीलिए कुछ अंदाजे बयां थोड़ा सा अलग अलग हो रहा है। स्वागत है आप सभी का डीडी न्यूज पर। मैं हूं आपके साथ मनीष बाजपेयी। उत्सव धर्मी होना मनुष्य का स्वभाव है। मनुष्य उत्सव धर्मी तभी होता है जब वह आनंद में होता है। मनुष्य को इस आनंद के सागर में गोता लगाने का मौका देते हैं हमारे रीति रिवाज, हमारी परंपराएं और हमारे पर्व त्योहार। और होली ऐसा ही एक पर्व है। आनंद और उल्लास का यह पर्व न केवल स्वयं को बल्कि दूसरों को भी खुशी के रंग में सराबोर करने की प्रेरणा देता है। और तभी तो नजीर साहब कहते हैं, तू हमसे न रख कुछ गुबार होली में, तू हमसे न रख कुछ गुबार होली में, कि रूठे मिलते हैं आपस में यार होली में। मची है रंग की कैसी बहार होली में, हुआ है जोर चमन आशकार होली में, अजब ये हिंद की देखी बहार होली में। वाकई होली सिर्फ एक त्योहार या परंपरा ही नहीं है बल्कि जीवन के हर पहलू में एक उत्सव है। दुनिया का शायद ही ऐसा कोई त्योहार होगा जो एक साथ इतने संदेश देता है जितना कि ये होली। होली रंगों का त्योहार, बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक, वसंत के आगमन और एकता का प्रतीक जो प्रेम, उल्लास और उमंग का संदेश देता है। होली वो त्योहार है जिसमें रंग हैं, गुलाल हैं, खुशियां हैं और सबसे बढ़कर प्यार और अपनापन है। डीडी न्यूज के इस विशेष कार्यक्रम में हम अगले आधे घंटे आपको लोक से लेकर साहित्य तक में होली के तमाम रंगों से सराबोर करेंगे। होली लोक पर्व है, मनुष्यता का पर्व है, समाज का पर्व है और सबसे बढ़कर उमंग और उल्लास का पर्व है। चारों ओर रंग, अबीर और गुलाल की फुहार उड़ती है। होली, जी हां, गीतों और बसंत के स्वागत का त्योहार है जो शोखी, हंसी, ठिठोली और चुगलबाजी के लिए जाना जाता है। जहां नियम कायदे सब ताक पर रखे होते हैं और होता है तो सिर्फ और सिर्फ हंसी मजाक, हास परिहास, उमंग, उत्साह, व्यंग और रंग गुलाल की मस्ती। भारतीय संस्कृति के उदार सामाजिक बुनावट की पहचान है ये होली, जिसके गहरे रंगों में घुलकर हर व्यक्ति की पहचान खो जाती है और सब रंग एक रंग हो जाते हैं। और वो रंग होली का रंग है, मस्ती का रंग है, प्रेम का रंग। रंग और अबीर में घुला वातावरण, गुलाल की फुहार और गीत संगीत की झनकार। गुजिया की मिठास और रंगों के साथ घूमती झूमती टोलियां। उमंग और उल्लास के बीच एकता, प्रेम और खुशी का संदेश देता होली का ये पर्व भारत जैसे उत्सव धर्मी और त्योहारों वाले देश में अनूठा और अलौकिक त्योहार है अपना ये होली का त्योहार। हर साल फागुन के महीने में पूर्णिमा के दिन मनाया जाने वाला होली का त्योहार, और जब इस त्योहार में हवाओं में उड़ते रंग गुलाल, चारों तरफ पिचकारियों की बौछार, फागुन के गीत और रंगों से सराबोर इंसान आपसी मतभेद और कटुता मिटाकर एक दूसरे से गले मिलते हैं तो मानो होली का रंग देखते ही बनता है। आलम कुछ ऐसा होता है कि बच्चे तो बच्चे, बूढ़े भी इस रंग में डूब जाने से खुद को रोक नहीं पाते हैं। ढोल की थाप और मंजीरों की झनकार के साथ जब फाग के गीत और जोगीरा गूंजते हैं तो हर कोई मोहित हो जाता है और होली का रंग
चारों तरफ खुशियां ही खुशियां बिखेर देता है। क्या गांव, क्या शहर, हर तरफ सिर्फ मस्ती, हुल्लड़, हुड़दंग और उल्लास का माहौल। जितने रंग उतने रंगों के व्यंजन भी। गुजिया और गुलाल का मानो चोली दामन का साथ। दरअसल हर त्योहार का मकसद कुछ संदेश देना होता है। होली का पर्व भी हमें आपसी प्रेम और एकता के साथ ही धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और वैज्ञानिक संदेश देता है। जहां ऊंच नीच, गोरा काला, अमीर गरीब, सारे भेद इन सतरंगी रंगों में मिलकर खत्म हो जाते हैं, जो बुराई पर अच्छाई की जीत का संदेश देता है। होलिका दहन की परंपरा से जुड़े इस त्योहार को वर्तमान में मनाने का रूप तो जरूर बदला है, लेकिन इसका रस तो अब भी बरकरार है। तमाम मस्ती और उमंगों के बीच रंगों का ये त्योहार हमें कई सीख भी सिखा जाता है। उत्साह और उमंग का यह पर्व सामाजिक सद्भाव और आपसी सौहार्द बढ़ाने की बात तो करता ही है, औरों के दुख दर्द को बांटने और बिखरी हुई मानवीय संवेदनाओं को जोड़ने का पाठ भी पढ़ाता है अपना ये रंग बिरंगा त्योहार होली। होली के चंग की हुंकार से जहां मन की रंजिशों के गांठें खुल जाती हैं, वहीं दूरियां भी सिमट कर खत्म हो जाती हैं। दरअसल होली हमारी सांस्कृतिक और सामाजिक बुनावट की पहचान है, जिसमें प्रेम, रस, उल्लास के रंग के साथ पूरा का पूरा समाज डूब जाता है। तभी तो इसे रंग महोत्सव के साथ ही प्रेम का त्योहार भी कहा जाता है। होली को हम रंगों का त्योहार कहते हैं, लेकिन यह केवल रंगों तक ही सीमित नहीं है। विविधताओं से भरे भारत के अलग अलग हिस्से में इसका रंग ढंग भी कुछ बदल बदल जाता है। कहीं गुलाल से तो कहीं फूलों से, कहीं पानी से तो कहीं यहां तक कीचड़ से भी होली खेली जाती है। लेकिन तमाम विविधताओं के बावजूद इसकी मूल प्रकृति नहीं बदलती, और वह है आपसी प्रेम और सद्भाव। भारत के सबसे बड़े त्योहारों में से एक होली अपने जीवंत रंगों और उत्सव के साथ बसंत की जीवंतता का प्रतीक है। आध्यात्मिकता, परंपरा और सांस्कृतिक विविधताओं को खुद में समेटे इस रंगोत्सव को देश के कोने कोने में अपनी अपनी मान्यताओं और परंपराओं के हिसाब से मनाने की परिपाटी चली आ रही है। उत्तर भारत से लेकर दक्षिण भारत तक होली मनाने के जहां अपने तौर तरीके हैं, तो वहीं मथुरा, वृंदावन और बरसाने की होली की अपनी अनोखी छटा है। ब्रिज, मथुरा और बरसाने की होली की तो बात ही निराली है। यहाँ की होली देश में ही नहीं बल्कि दुनिया भर में मशहूर है। जिसे देखने दुनिया से कोने कोने के लोग यहाँ पर आते हैं। लड्डू से शुरू होकर फूलों की होली से गुजरते हुए ब्रज की होली जब बरसाने की आंगन में आती है, तो फिर लठमार और सतरंगी रंगों में लिपटी हुई अपनी अलग ही इंद्रधनुषी छटा बिखेरती है। और तो और
खेलने और देखने वाले अपनी सुध बुध खोकर इस अनोखी होली में घुल मिलकर एक हो जाते हैं। ब्रज की होली में खास मस्ती का रंग घुला होता है, क्योंकि इसे कृष्ण और राधा के प्रेम से जोड़कर देखा जाता है। ब्रज में बरसाने की लठमार होली प्रेम, भक्ति और उमंग का अनूठा संगम है, जो अपनी अद्भुत शैली और परंपरा के लिए पूरी दुनिया में मशहूर है। फागुन मास की शुक्ल पक्ष की नौमी को मनाई जाने वाली बरसाने की लठमार होली और इंद्रधनुषी रंग में रंगे हुरियारे अलग ही छटा बिखेरते हैं। मस्ती का एक अलग ही समा होता है। बरसाने की रंगीली गली में प्रेम के लठ ऐसे बरसते हैं कि ना तो लठ बरसाने वाला थकता है और ना ही लठ का सामना करने वाला। भारतीय संस्कृति के इस अनोखे उत्सव के रंग हर साल और चटक हो जाते हैं। ब्रज की होली तो सबसे पुरानी होली मानी जाती है और सबसे बड़ी होली मानी जाती है। सच पूछिए तो होली के उत्सव का सबसे अच्छा रस ब्रज और हमारे अवध और भोजपुरी क्षेत्र से ही मिलता है। और अभी भी कम से कम मुझे खुशी होती है कि उन क्षेत्रों में होली और ये उत्सव जो है लोग बड़े रस से मनाते हैं और उसी भावना से मनाते हैं। रंगों की होली के साथ ही बाबा विश्वनाथ की नगरी काशी में होली का एक और रंग देखने को मिलता है, जहां न रंगों से होली खेली जाती है और न गुलाल से, बल्कि मसान की होली खेली जाती है, यानी चिता की भस्म से। और इसीलिए कहते हैं कि होली का त्योहार भौतिकता को आध्यात्मिकता से जोड़ता है, जीवन और मृत्यु के इस जगत के इस चक्र को अपने आप में जोड़ कर रख देता है होली का ये पर्व। काशी के मणिकर्णिका घाट पर शिव भक्त जलती चिताओं के बीच जब चिता की भस्म से होली खेलते हैं और हर हर महादेव का जयकारा लगाते हैं, तो होली का अपना अलग ही रंग नजर आता है। यह परंपरा जितनी अनोखी है, उतनी ही गहरी आध्यात्मिकता और सांस्कृतिक धरोहर को अपने भीतर समेटे हुए है। उत्तर प्रदेश के अलावा देश के अन्य राज्यों में भी होली बेहद खास अंदाज में मनाई जाती है। बिहार में मिथिला, भोजपुर और मगध प्रदेश में होली के अलग अलग अंदाज हैं। बिहार में होली के मौके पर गाए जाने वाले फगुआ की अपनी गायन शैली की अलग ही पहचान है, इसलिए यहाँ की होली को फगुआ के नाम से भी जाना जाता है। इसके साथ ही कुल्लू की होली भी अपने आप में अनूठी होती है। यहाँ देश भर की होली से एक दिन पहले होली मनाने की परंपरा है और इसका आयोजन 1-2 दिन नहीं बल्कि 40 दिनों तक चलता है। दक्षिण भारत के अलग अलग हिस्सों में भी होली पूरे उत्साह और उमंग के साथ मनाई जाती है। भले ही होली का त्योहार देश के अलग अलग हिस्सों में अलग अलग तरीके से मनाया जाता है, लेकिन मकसद सबका एक ही है, प्रेम, सौहार्द और भाईचारे के संदेश को फैलाना। हवा में उड़ते होली के रंग यह बता जाते हैं कि जीवन भी सतरंगी है, बस उसे देखने और जीने का तरीका आना चाहिए। होली के रंग से सिर्फ मानवीय जीवन ही नहीं रंगा है, बल्कि साहित्य भी इसके प्रभाव से अछूता नहीं है। बात चाहे प्राचीन काल में रचे गए साहित्य की हो या मध्यकाल और फिर आधुनिक काल की हो, हर काल के रचनाकारों ने अपनी रचनाओं में
होली की खूबसूरती को अपने अपने तरह से अलग अलग ढंग से पिरोया है। अलग अलग भाव और अभिव्यक्ति से भरपूर रचनाओं ने होली को और ज्यादा मनमोहक और आकर्षक बनाने का काम किया है। रंगों से भरी होली की विविधता साहित्य के साथ ही शास्त्रीय, उपशास्त्रीय, लोक और फिल्मी संगीत में भी बखूबी देखने को मिलती है। होली का रंग जब प्रेम और भाईचारे के साथ मिलकर किसी के ऊपर चढ़ जाता है तो फिर उतरने का तो नाम ही नहीं लेता। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, कई कई दिनों तक ये रंग चढ़ा रहता है। यही कारण है कि लोक जीवन से लेकर साहित्य तक में होली के रंग की छाप भरपूर मात्रा में देखने को मिलती है। हिंदी साहित्य में होली को प्रेम, वसंत और उल्लास के प्रतीक के रूप में चित्रित किया गया है, इसका वर्णन किया गया है। भक्त कवियों और कवयित्रियों ने होली पर अपने अपने तरीके से बेहद सुंदर रचनाएं लिखी हैं, जिसमें होली के अलग अलग रंग रूप देखने को मिलते हैं। भक्तिकाल और रीतिकालीन साहित्य में होली का खास महत्व रहा है। आदिकालीन कवि विद्यापति से लेकर भक्तिकालीन सूरदास, रहीम, रसखान, जायसी, मीराबाई, कबीर और रीतिकाल के कवि बिहारी, केशव, घनानंद, पद्माकर आदि अनेक कवियों का प्रिय विषय रहा है होली। इन कवियों ने इस होली की रंग बिरंगी तस्वीरों को अपनी अपनी रचनाओं के जरिए एक नई संजीवनी दी है, जिनके बोल आज भी बरबस होठों पर आ ही जाते हैं। चाहे सगुण साकार भक्ति में प्रेम हो या निर्गुण निराकार भक्ति में प्रेम, या फिर लौकिक नायक नायिका के बीच का प्रेम हो, फागुन माह का फाग भरा रस सबको छूकर गुजरा है। तभी तो रीतिकालीन कवि पद्माकर ने कहा, फाग के भीर अभीरन में गई गोविंदैलय, गई भीतर गोरी, भाई करी मन की पद्माकर, ऊपर नाई अबीर की झोरी, छीन पीतांबर कंबर तय, सुविदा दई मीड़ कपोलन रोरी, नैन नचाई कहिए मुस्काई लला, फिर अयो खेलन होरी। होली के रंगों के साथ साथ प्रेम के रंग में रंग जाने की चाह ईश्वर को भी है तो भक्त को भी है, प्रेमी को भी है तो प्रेमिका को भी है। मीरा ने अपनी रचना में क्या खूब कहा है, रंग भरी राग भरी राग सु भरी री, होली खेल्या श्याम संग रंग सु भरी री, उड़त गुलाल लाल बादला रो रंग लाल, पिचका उड़ावा रंग रंग री झरी री। मीरा जी की होली बड़ी विचित्र होली है, वह कारुणिक होली है। पूरे चित्तौड़ के गढ़ से, जहां मीरा जी का ससुराल था, आम लोगों को होली खेलते देख करके किसी ने मीरा जी को कहा, आप होली नहीं खेलेंगी? मीरा जी ने तुरंत एक पद्य लिखा, किणु संग खेलूं होली, मेरे पिया कृष्ण कन्हैया जब तक मेरे साथ आकर के रंग नहीं खेलेंगे तब तक मैं होली नहीं खेलूंगी। उन मीरा के गिरधर गोपाल खुद आकर के मीरा जी के साथ वासंती होली के रंग खेलते हैं और मीरा जी को उस रंग से सराबोर कर देते हैं। होली का असर ही कुछ ऐसा है कि कोई इससे बच ना सका। सूरदास जैसे महान कवि भी फाल्गुनी रंग और गंध की मादक धारों से बच ना सके। उन्होंने बसंत और होली पर 78 पद लिखे हैं। सूरदास के कृष्ण और राधा बेहद मधुर और छेड़खानी भरी होली खेलते हैं।
ये होली के रंग तो इतने अनूठे हैं जिन्हें जब महाप्रभु श्री वल्लभाचार्य जी महाराज के शिष्य संत श्री सूरदास जी महाराज भी बिना आंखों के पहचान लेते हैं और वे कहते हैं, मैं सूरदास, सूरदास की काली कमरिया चढ़ता न दूजो रंग। मुझ सूरदास के ऊपर तो श्री कृष्ण का रंग चढ़ा हुआ है। श्री कृष्ण का रंग चढ़ने के बाद अब मेरे ऊपर कोई दूसरा रंग चढ़ता ही नहीं है। संस्कृत साहित्य में भी अनेक कवियों ने वसंत ऋतु और वसंतोत्सव पर खूब पद्य लिखे हैं। महाकवि कालिदास ने ऋतु संहार में पूरा का पूरा एक सर्ग ही वसंतोत्सव पर लिख डाला। भारवी और माघ के साथ अन्य कवियों ने भी वसंत की खूब चर्चा की है। चंद्र बरदाई ने भी अपने महाकाव्य पृथ्वीराज रासों में भी होली का वर्णन किया है। हिंदी और संस्कृत साहित्य के साथ साथ भारतीय शास्त्रीय संगीत, लोकगीत और फिल्मी संगीत की परंपराओं में भी होली का विशेष महत्व है। शास्त्रीय संगीत में धमार की होली का गहरा संबंध है। हालांकि ध्रुपद, धमार, छोटे और बड़े ख्याल के साथ ही ठुमरी में भी होली के गीतों का सौंदर्य देखते ही बनता है। मथुरानाथ शास्त्री जी ने जयपुर वैभवम में एक ही पद्य की 4 पंक्तियां उन्होंने 4 भाषा में होली को केंद्रित करके लिखी। उर्दू में वे लिखते हैं, मौसमे बहार देख खोला मुंह बुलबुलों ने, आतिशय हिज्र का निकाला इश्क ने शोला, दूधिया छनाओ यार मीठ नर चोला मिलो, गोला भर पी के फिर बोलो बस बम भोला। देखिए उर्दू और तुरंत ये किस तरह से ब्रज। और अब तीसरी पंक्ति ठेठ जयपुर की ढूंढाड़ी, आओला कदे कद गाओला रंगीली फाग। इस समय जो फागोत्सव होता है, आओला कदे कद गाओला रंगीली फाग, ढोला कद गोराजी ने हिवड़े लगाओला। यह है भाषाओं का और साहित्य का चमत्कार। और चतुर्थ पंक्ति जो भट्ट मथुरानाथ शास्त्री जी ने लिखी वो संस्कृत में है, मानिना मलंगे नाद्य दोला मधी नीतम मनो नोलास्यम दधाती रसिकानाम की मसौ होला। यह है होली, भारतीय भाषाओं और साहित्य की त्रिवेणी, जिसने ऐसे अनूठे रंगों का सृजन किया है जो रंग देखते ही बनते हैं। यही नहीं, भारतीय फिल्मों में भी होली के दृश्य और गीतों को बेहद सुंदरता के साथ चित्रित किया गया है। दरअसल होली रस, रूप और गंध का त्योहार है जो सारे अलगाव और कटुता को अपनी रंग भरी धाराओं से धो देती है। होली ने अपने रंगों की छाप सिर्फ हिंदी और संस्कृत साहित्य पर ही नहीं छोड़ी है, बल्कि अन्य भाषा साहित्य भी इसके रंगों से अछूते नहीं हैं। चाहे वो उर्दू साहित्य हो या कोई अन्य साहित्य, सब में होली के बारे में बहुत खूब लिखा गया है। रसिया को नार बनाओ रे रसिया को। होली ने अपने राग और रंगों से हिंदी के अलावा अन्य साहित्य और शायरी को भी खूब सराबोर किया है। सूफी कवियों, उर्दू साहित्यकारों ने अपनी नज्मों में होली के खूब रंग बिखेरे हैं। पूरे उत्साह और उमंग के साथ इन कवियों ने अपनी रचनाओं में होली के महत्व और प्रेम के संदेश को बयां किया है। चाहे वो अमीर खुसरो हो या बुल्ले शाह, सबके कलाम में होली का रंग बहुत गहरा है। होली पर प्रायः सभी भारतीय भाषाओं में इतना लिखा गया है जो अपरंपार है। ब्रजभूमि, भरतपुर, धौलपुर, मथुरा, ये तो होली के मुख्य केंद्र ही हैं, जहाँ की होली इतनी प्रसिद्ध है कि उसकी किसी से तुलना नहीं की जा सकती। लेकिन ब्रज भाषा के साथ ही विश्व की सर्वाधिक पुरातन संस्कृत भाषा और अन्य भारतीय भाषाओं के साथ ही उर्दू में भी होली पर लिखा गया। होली से जुड़े कई मशहूर गीत हिंदी, उर्दू, फारसी के मशहूर कवि शायर अमीर खुसरो ने लिखा है। जैसे मोहे अपने ही रंग में रंग ले निजाम। और जब वो हजरत निजामुद्दीन से मिले तो उनके सम्मान में खुसरो ने ये गीत लिखा, आज रंग है रीमा रंग है री, मेरे महबूब के घर रंग है री। आज रंग है
हे माँ रंग हरी आज रंग है, हे माँ रंग हरी। तो ये जो भावना उभर के आती है, ये आप कहेंगे ये ताल, ये छंद, ये लय, ये सब तो इसी मिट्टी से आई हुई है, यहीं की मिट्टी से है। क्योंकि वसंत ऐसे रूप में किसी कहीं विश्व में कहीं देखने को नहीं मिलता। खुसरो ने ऐसे अनेक गीत लिखे जिनमें होली का या रंगों का बार बार जिक्र आता है। होली के रंगों को खुसरो का अपने कलाम में समेटना इस बात का प्रमाण है कि होली के त्योहार की क्या खासियत और क्या महत्व है। अमीर खुसरो ही नहीं, उर्दू के मशहूर शायर नजीर अकबराबादी ने होली पर अनेक शानदार नज़्में लिखी हैं। नजीर कहते हैं, जब फागुन रंग झमकते हों तब देख बहारें होली की, और दफ के शोर खड़कते हों तब देख बहारें होली की। परियों के रंग दमकते हों तब देख बहारें होली की। खूम शीशे जाम छलकते हों तब देख बहारें होली की। महबूब नशे में छकते हों तब देख बहारें होली की। होली आपसी प्रेम और मिलजुल कर रहने की भारतीय संस्कृति की विरासत की गाथा है। यह आपसी भाईचारा की रंग भरी मिसाल है, जिसके रंगों में घुलकर धुलकर सभी अपने गिले शिकवे भूल जाते हैं। रंगों के इस त्योहार में सारे लोग बैर नफरत मिटाकर एक दूसरे को अपने प्रेम के रंग में रंग लेते हैं, और जनाब इसी का नाम होली है। तो ये था होली के सभी रंगों को समेटे हमारा विशेष कार्यक्रम खुशियों के रंग, होली के रंग, होली के रंग, खुशियों के संग। जी हाँ, डीडी न्यूज पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, लेकिन तमाम हार्दिक शुभकामनाओं के साथ मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।